सुना ही होगा कि फ्यूचर में उड़ने वाली कारें या बाइक्स आ जाएंगी। लेकिन अब अपनी आँखों से भी देख लें, ये देखें दुनिया में क्या क्या हो रहा है भाई। ये बाइक है उड़ने वाली, जिसको 4 पंखे लगे हुए हैं और इसको आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक दाएं बाएं ऊपर नीचे कंट्रोल कर सकते हैं। भाई दुनिया में क्या से क्या हो रहा है और हम आज भी पेट्रोल की कीमतों के ऊपर बहस कर रहे हैं। ये है टेक्नोलॉजी, ये है फ्यूचर जो कि हमसे बहुत दूर चला गया है। ये चीज़ चेक करें, अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ऊपर नीचे दाएं बाएं जा रहा है ये इंसान।